सब पीपल वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ईद का तीसरा दिन है और बेसिकली कुछ करने के लिए नहीं है, तो मैं काफ़ी देर से केबल मैनेजमेंट वीडियो प्लान कर रहा था। तो आई गेस इस फ्री टाइम में आई कैन डू। तो ये फ़िलहाल पीसी की कंडीशन है, काफ़ी देर हो गई इसकी केबल मैनेजमेंट करते हुए। और इधर मेन प्रॉब्लम ये हुई थी कि केबल्स में काफ़ी निकालता और डालता है, जिसकी वजह से नीचे की साइड पे काफ़ी गंद पड़ चुका है। तो आई एम गोना फिक्स दैट, और उसके साथ साथ आई एम गोना शो यू कि आप भी इसके साथ साथ कैसे अपने पीसी के या किसी भी सेटअप की काफ़ी आसानी से और काफ़ी नीट तरीके से केबल मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कुछ चीज़ें चाहिए। एक ट्रांसपेरेंट टेप, एक इलास्टिक यानी इनफ इलास्टिक हो कुछ केबल टाइज करने के लिए, और एक सीज़र। तो टेप है मेरे पास, सीज़र है मेरे पास, लेकिन आई नीड इलास्टिक। और इलास्टिक के लिए इस वक्त शॉप्स बंद है क्योंकि ईद का तीसरा दिन चल रहा है। तो आई हैव टू गेट इट, आई विल मैनेज। तो इलास्टिक मिल गई है, नाउ लेट्स स्टार्ट द वर्क। अच्छा, तो दिस इज़ एवरीथिंग वी नीड। इलास्टिक आ गई है, टेप आ गई है और सीज़र भी आ गई है। तो फिलहाल इसी की हालत ये है, केबल्स काफ़ी ख़राब हैं एंड वे गोना फिक्स एवरीथिंग। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको सारे को मुझे केबल्स खोलनी पड़ेगी और सबको डिसअसेंबल करना पड़ेगा। अच्छा, तो वन थिंग आई लाइक टू मेंशन हेयर कि 3 का गन बचाने के लिए मैंने इधर बैक पे एक स्विच बोर्ड इंस्टॉल करवाया था इलेक्ट्रीशियन से, जिसकी वायर ये जाती है और ये डायरेक्टली स्विच बोर्ड के अंदर जाती है, जिसकी वजह से वायर का गंद बिल्कुल नहीं आता। Here it is। तो ये इलेक्ट्रीशियन आपसे मैक्सिमम 500 से 600 रुपये लेगा और ये सारा सिस्टम आपको वो बना देगा। तो इधर का थोड़ा माहौल दिखा दूँ आपको। ये देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा गंद है इधर, जिसकी वजह से मैं सारा डिसअसेंबल कर रहा हूँ। यू कैन सी। तो अब आहिस्ता आहिस्ता ही सारी टेप्स खोलनी पड़ेगी। और हेयर भी आर इधर से सारी केबल में डिस्कनेक्ट कर दी, और ये नीचे गंद बहुत ही ज़्यादा है। आई हैव टू गेट रिड ऑफ दिस। पहले मैंने सोचा था कि ये तारों को इस तरह ही खोल के इस तरह ही बंद कर दूंगा, लेकिन इन पे जितना गंद है मेरा ख्याल है सबसे पहले सारी तारें पीसी से बाहर निकाल के इनको साफ़ करना चाहिए। तो लेट्स जस्ट डू इट। अच्छा, अगर इलास्टिक से बेहतर ऑप्शन ये है, आई डोंट नो इसको कहते क्या है, लेकिन ये मैं इसीलिए नहीं यूज़ करता क्योंकि इसकी अवेलेबिलिटी इतनी इजी नहीं है और ये इतनी इजी मिलती नहीं है। यू नो दिस थिंग। ओके, तो सब कुछ टेबल से मैंने क्लियर कर दिया है और इधर सब कुछ मैंने ज़मीन पे बिखेर दिया है। नाउ अब सब कुछ डिसअसेंबल हो गया है, तो इन सारी चीज़ों को साफ़ करके मैं वापस असेंबल करूँगा और साथ साथ आपको बताऊँगा कि हाउ यू कैन डू दिस केबल मैनेजमेंट। तो हियर इज़ द स्टफ, और इन सारी केबल्स को अब मैंने इलास्टिक से और टेप से इस टेबल के इस एरिया में रैप कर दूँगा। तो लेट मी जस्ट शो यू, स्टार्टिंग विद द पावर केबल्स। ओके, तो ये मैंने इतनी सी इलास्टिक ले ली है और अब मैं इधर इस सारे को करूँगा रैप। फर्स्टली इधर कुछ तारे हैं, मुझे शो यू। इधर कुछ टेबल के नीचे तारे हैं, इनको मैं इसके साथ टक काटूंगा टेप के साथ ताकि वो मुझे बाद में तंग ना करें।
सो दिस हेयर इज़ द फाइनल रिजल्ट माई बॉयज़। ट्रस्ट मी, एक साफ सेटअप पे काम करने का वाकई बहुत मज़ा आता है और इन माई ओपिनियन किसी को भी अपना सेटअप गंदा नहीं रखना चाहिए। तो होप यू गाइज एंजॉयड द वीडियो। मेक श्योर टू ड्रॉप अ thumbs up and subscribe this channel down below. See you guys in the next one. Allah Hafiz.